हेलो आज है वर्ल्ड हार्ट डे इस बागदोर बड़ी लाइफ में लोग आए दिन हार्ट डिजीजिस के शिकार हो रहे हैं ऐसे में आज बात करेंगे कुछ टिप्स की जो हमारे हार्ट की हेल्प को अच्छा रखने में आपकी हेल्प करेंगे टिप नमबर वान, reduce salt या sodium in your foods. High salt foods या foods rich in sodium जैसे की processed foods, packaged foods, junk foods, fast foods, chips, नमकीन्स ये सारे foods में नमक की मात्रा बहुत ही ज़ादा होती है और ये blood pressure को rise करते हैं अगर वी टेक too much of these foods, जो ultimately हमारे heart को affect करते हैं, इसलिए इनकी intake को कम करें टिप नमबर 2, reduce fat in your foods, high fat foods जैसे के fried foods, ये हमारी cholesterol levels को बढ़ाते हैं ब्लड को thicken करते हैं और heart diseases के risk को बढ़ाते हैं, इसको avoid करने के लिए cooking के ऐसे methods यूज करें जिनमें कम तेल का इस्तमाल होता है, जैसे कि steam करें, sautay करें या bake करें टिप नमबर 3, eat more fiber rich foods जैसे कि whole grains, fruits, vegetables, ये सारे foods हमारे heart को healthy रखेंगे और blood pressure levels को maintain करेंगे तो इस हाथ दे पे चलिए मेरे साथ अपने दिल को healthy रखने के लिए अपने दिल से कुछ promises करें नमबर 1, मैं रोज 6-7 घंटे की अच्छी नींद लूँगी, तुम्हारे लिए मेरे दिल मैं रोज आदे घंटे की walk करूँगी, सिर्फ तुम्हारे लिए मैं हफते में 4-5 बार work out जरूर करूँगी ऐ दिल तेरे लिए मैं less oil cooking methods को adopt करूँगी, सिर्फ तुम्हारे लिए मैं रोज fresh fruits और vegetables खाऊंगी, मेरे दिल सिर्फ तेरे लिए मैं कभी भी meals को skip नहीं करूँगी, specially breakfast को मेरे दिल सिर्फ तेरे लिए I will cut refined sugars from my diet, my dear heart मैं तेरे लिए regular health check-ups कराऊंगी मेरे दिल मुझे पता है, जब मैं stressed होती हूँ तो तुम भी बड़े परिशान हो जाते हो तो I promise to stress less, just for you मैं promise करती हूँ कि कोई भी packet वाली processed cheese नहीं खाऊंगी अगर आपने ये सारे promises मेरे साथ कर लिये तो आपका heart healthy रहेगा अगर आपको कोई personalized diets चाहिए heart health के उपर तो you can always contact me on the given number क्यों भाई आखिर दिल दा मामला है stay fit, healthy and happy